आंखों में हया है, हमारा दीन हया सिखाता है मर्दों को औरतों को हया वाली जिंदगी चलने में भी हया हो चलने में भी हया हो लिबास भी हया वाला हो आपने फरमाया अल्लाह के नबी ने ऐसी औरतें आएंगी जो कपड़े पहनने के बावजूद नंगी होंगी इतना चुस्त लिबास पहनेंगी कि जिस्म की हैद नजर आए आपने फरमाया ऐसी औरतें जन्नत की खुशबू भी ना झूम सकें हमारा दिन हया सिखाता है जब ईमान बनता है भाइयों फिर अमल भी आते हैं अखलाक भी आते हैं हया है भी आती है कमाइया भी पाकिजा होती हैं फिर हराम से बचता है फिर किसी का हक नहीं दबाता एक साहबी ने अर्ज किया मुझे ऐसा अमल बतलाएं मैं मुस्तजाबुदावाद बन जाऊं मेरी हर दुआ कबूल हुआ करे कितनी जबरदस्त बात मेरी हर दुआ कबूल हुआ करे लोग तो तलाश करते हैं अल्लाह का बली उससे जाके दुआ करवाएं नहीं गिनवाई आपने, आपने तो फरमाया।, फरमाया? फरमाया अपनी कमाई को पाकिजा बना लो तुम अल्लाह तुम्हारी हर दुआ कबूल किया करेगा किसी का हक ना दबाना किसी का हक ना दबाना हराम एक हराम का लुकमा है चालीस दिन तक कोई इबादत कबूल ना हो बैतुल्ला का गिलाफ पकड़ के चीख रहा यारो या अल्लाह फरमाते दुआ कहां से कबूल करूं खाना तो हराम है पीना तो हराम है लिबास तो हराम है दुआ कहां से कबूल करूं बरकत हलाल में है एक एक को समझाएं दिल में बिठाएं क्या दुनिया के इंसानों, बरकत हलाल में है हराम में नहीं पांच हजार हलाल के पांच हर, पांच लाख हराम के ऊपर का इस पांच हजार में दो मरले का मकान हलाल का दो कनाल का बंगला हराम का और तुम्हारा सुकून जो है इस दो मरले में है हाँ आई लोग बरकत नहीं चाहते कसरत चाहते आई लोग बरकत नहीं चाहते कसरत चाहते ये कहावत है कहावत समझाने के लिए फाख्ता और चील पे बैठी थी फाख्ता और चील पे बैठी थी फाख्ता हलाल है लेकिन छोटी है। है, चील हराम है। लेकिन बड़ी है तो शिकारी बंदूक लेके पहुंच गया शिकार करता हुआ फाख्ता ने चील से कहा भाग जा मारेगा तुझे चील ने कहा मैं हूं तू हलाल है इसने तुझे मारना है तू भाग चील ने कहा मेरी मान इसने मुझे नहीं मारना तुझे मारना जल्दी निकल अभी उनकी बात चल रही है उसने मारा निशाना रख के चील को और चील जाके नीचे गिरी और तड़प रही फाख्ता ने कहा मैंने तुझे कहा नहीं था भाग जा आजकल लोग हलाल आराम को नहीं देखते मोटे माल को नहीं देखते आज ये चक्कर चल रहा है गोश्त में हलाल आराम समय में आता है लोगों को एक किलो गोश्त बकरे का एक मन गोश्त गधे का आदि एक किलो लेगा भाई एक बन ले लो खगल नहीं, नहीं नहीं आराम है कदे तो गोश्त में हलाल आराम समय में आता है पैसे में नहीं समय में आता पैसे हराम के जेब में डाले हुए हैं और गोश्त हलाल का तलाश करो हाँ। मेरे भाइयों कर क्या है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल नबी है की आमद तक कोई नबी नहीं आएगा अब अल्लाह के पैगाम को दुनिया में पहुंचाना और सबसे तोबा करवाना सबके रुख को अल्लाह की तरफ फेरना ये मुसलमान का काम है कि तोबा कर लो يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا إيمان ولو توبة وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إيمان ولو توبة كرلو سارے کے ساري تاکہ تم فلاح توبة إيمان ولو الله کی طرف की तरफ अमाल की तरफ सुन्नत की तरफ हया की तरफ मस्जिद की तरफ नबी वाली जिंदगी की तरफ है वजीरोल्ला की तरफ है हुक्मरानो लोटा अल्लाह की तरफ है मालदारो लोटा अल्लाह की तरफ अल्लाह बाल सफेद करके समझा रहा है तोबा करो बीमारियां लगा के समझा रहा है तोबा करो हक कान में डाल के सुना रहा है समझा रहा है तोबा करो जनाजे दिखा के समझा रहा है तोबा करो कितने लोग हैं जो सूरज का तुलू देखते हैं गुरूब नहीं देख पाते दर्जी को कपड़े सिलने देते हैं अभी कपड़े सिल के नहीं आए थे कि कफन सिल जाते कितनों का आखिरी हफ्ता चल रहा है उन्हें पता नहीं ऐलान हुआ मस्जिद में फुला साहब का इंतकाल हो गया है मगरब में जनाजा है जनाजा पढ़ने गया तो वहां दो जनाजे देखे अरे भाई मैंने सुबह ऐलान सुना था कि मगरी में जनाजा है ये तो दो जनाजे ये दूसरा किसका है उन्हें दूसरा उसी का है जिसने सुबह ऐलान किया था जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है ये हिबरत की जा है तमाशा नहीं है बचपन ने पहले तुझको बरसों खिलाया जवानी ने फिरा के तुझको मजनू बनाया बुढ़ापे ने फिरा के तुझको क्या क्या सताया हजल तेरा कर देगी बिल्कुल सफा हो भाई हम अपने काम को समझे हम अपनी जिम्मेदारी को समझे भाई हम तो दुकान के लिए थोड़ा है पैसा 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 सुबह से शाम दुकान सुबह से शाम दफ्तर सुबह से शाम कारोबार चालीस साल उम्र कारोबार साठ साल उम्र कारोबार अरे भाई रेलगाड़ी जब लाहौर से रेल कराची चलती है ना हाँ। जब जब हैदराबाद करास करती है ना तो लोग अपना सामान बांधना शुरू कर देते और जब लांडी पहुंचती है बहुत से अपना सामान दरवाजे पर ले आते तो क्योंकि सफर खत्म हम सब की जिंदगी की गाड़ी चल रही है भाई आपने फरमाया अक्सर मेरी उम्र के लोगों की उम्र 60 से 70 बहुत से 60 से पहले फारिज बहुत कम में सत्तर से ऊपर अक्सर साठ सत्तर में मर जाती है अल्लाह के नबी का अपना इंतकाल हुआ और आपकी उम्र कितनी थी तिरसठ हम सब की जिंदगी की गाड़ी चल रही है कोई खाने वाल पहुंचा हुआ वा है आ, कोई रोड़ी पहुंचा हुआ है और कोई नवाब शाह पहुंचा हुआ है और जो पचास से ऊपर निकल गया ये हैदराबाद से आगे निकल गया और जो साठ पे पहुंच गया वो तो लांडी पहुंच गया अब कोई लांडी पहुंच के सीटों पे कब्जा करे कितनी बड़ी जालत ओ भाई पता तो किसी का भी कोई नहीं हम समझते हैं जो अस्सी साल का बाबा इसका पता कोई नहीं वो पता बीस साल वाले का भी कोई नहीं हम समझते हैं जिसको डॉक्टरों ने जवाब दिया इसका पता कोई नहीं, नहीं। डॉक्टर साहब का अपना पता कोई नहीं पिंडी में एक डॉक्टर साहब ने मरीज को देखा और देख कर कहा कि ये बचेगा नहीं ये थोड़े दिनों का मेहमान है ये मर जाएगा ऐसी बीमारी है अल्लाह की शान मरीज ठीक हो गया डॉक्टर मर गया तो को पता है हाँ। उमर बिन अब्दुल अजीज को जहर दिया गया तरतालीस साल तकरीबन उम्र थी आंखें बंद करके लेटे हुए थे आंखें बंद करके लेटे हुए थे तो बैठे बैठे तबीब आया उसने देखा और देख कर कहने लगा इनको जहर दिया गया है और जहर इन पर असर कर चुका है इसलिए अब इनकी जिंदगी का कोई एतबार ना रहा ये बात सुनी तो उमर बिन अब्दुल अजीर अब्दुल्ला ने आंखें खोली और फरमाने लगे अरे भाई जिसको जहर नहीं दिया गया उसकी जिंदगी का भी कोई एतबार नहीं है